अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे, और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। मेरा नाम है रहमान अनवर। और मैं हूं मोहम्मद से। और मैं हूं ज़फर इकबाल। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, इस वीडियो का टाइटल है विजिटिंग अगोरिस बाबा हाउस इन वाराणसी। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट और देखते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखते हैं हमें। ये देखो, ये दिमाग कमजोर है, ये औरत का है। औरत दिमाग कमजोर, ये अपना कर्म से है। In this video, you see what the day in the life of an Aghori Baba, India's saint of death and everything dark is. I've been told that it's very difficult to approach them with the camera. From indulging in bizarre rituals like meditating on top of dead bodies, शमशान घाट में रहना, मसाल से अपने पूरे बॉडी को कवर करना, and sometimes even eating dead corpses. In today's India's most extreme experiences, I'm going to be speaking with India's most feared zombies, Varanasi's Aghori Babas. So Varanasi is an overwhelming city. पता है आपको, there are 84 ghats in total. Like right now we are passing by Manikarnika Ghat where they burn dead bodies. Every ghat is different. Har ghat ki alag apni pehchan hoti hai. To be honest, Banaras ko aap jitna dhoondne lagoge na, utna hi doob jaoge. So I am on the holy streets of Varanasi today on a mission to find some Aghori Babas. Who are the Aghoris? In simple terms, they are a sect of sadhus जो बहुत ही radical technique से मोक्ष प्राप्त करते हैं. They are by far the most mysterious and yet the most misunderstood people on earth. So and that's why today let's go debunk some mystery around them. पता है वाराणसी को कहते हैं the city of death. Hundreds of bodies are publicly burnt here every day. And just around the bodies are the Aghori Babas. To understand better, we spoke to Mayur Kalbagh, author of the book Aghori, an Untold Story. Aghoris are sadhus who are ardent followers of Shiva. And Aghor as such, it means a ghor. He or she who doesn't fear darkness. So ghor, as one of the interpretations says, ghor is darkness. And Aghor is he or she who doesn't fear darkness. So these sadhus will go through darkness into the light. So they are the Aghoris. The streets of Kashi are overwhelming to say the least. And that's why we met Saurabh, a local guide, to help us out. So ye jo Aghor hai, A, are they easy to find? Or B, unse baat karna aasan hai ya nahi? It's beyond, it's not easy. अगर वो कुछ मांग रहा है, उसके अंदर चाहत है, तो वो सही नहीं है। और उन्हें आप ऐसे वनों में, ऐसे पहाड़ों पर अपनी साधना में लीन रह सकते हैं। तो आज हम कहाँ से चालू करें टू लुक फॉर अघोरी? त्रिपुर भैरवी से चालू करेंगे, मणिकर्णिका, हरिश्चंद्र, नाना घाटों पर घाटों घाटों का पानी पीते हुए, घाट घाट का रस लेते हुए बनारस करेंगे। अरे वाह, बना हुआ रस। तो चले, let's go. So I'm going to be talking to a few people in Varanasi to know what their perception is on Aghori Babas. तो ज्यादातर जो अघोरी हम देखते हैं ना मेले में या फिर बनारस या फिर कोई भी धर्म स्थान में, वो ज्यादातर भंड होता है। अगर असली अघोरी हमको नहीं दिखते। अघोरी जो होते हैं वही खाते हैं, मांस होता है ना, अघोरी लोग खाते हैं। What Aghori told you that you told us? That can you tell us what he said? The same guy from heaven. He said he's from heaven. He's from heaven. तो आपको अघोरियों के बारे में क्या पता है अब तक? इधर से अघोरी ऐसे हैं कि मशान पर रहते हैं, जो उनको रुका रुका मिलता है वही भोजन करते हैं। वो पैसे के भूखे भी नहीं होते हैं, वो शांति से रहते हैं। So I have reached Tripura Ghat और मुझे यहाँ पे एक Aghori Baba दिख रहे हैं। I've been told that it's very difficult to approach them with the camera. So you stay here and let me go try my luck.
वैसे देखने के लिए वी सॉ अ लॉट ऑफ बाबास हु पुट ऐश ऑन देयर बॉडीज बट नॉट ऑल ऑफ देम वर जेन्युइन. अब कैसे पता चला कि आपको ये बनना है? तो लल्ला होती है ना मनुष्य के अंदर में कि मेरे को आईपीएस बनना है आईएएस बनना है ना, उसके लिए वो तैयारी करता था. मैंने भी ऐसे ही तैयारी किया था है ना. बड़े लिखे की खोपड़ी है. प्रश्न पूछना चाहूंगी अघोरी के. ज्यादा नहीं जाती पूछना चाहती बार बार. To be honest, the process was a little frustrating as most of their answers were very, very cryptic and indirect. कब बने आप अघोरी? थर्ड यूम. नहीं क्या? थर्ड यूम. क्या प्रकट हो? काफी अघोरीज हम जो देखते हैं वो जेन्युइन भी नहीं होते हैं. Either they are wanting to be, either they use that as a way to develop command over people. Because you know and I know कि आज की दुनिया में ना कोई ऐसे आके बोले मैं कुछ कर दूंगा आपके लिए, हम बोलते हाँ करिए. We become a bit submissive to people who look like sadhus. बाल बढ़ाने से कोई अघोरी नहीं बन जाता, लेकिन दिखने में अघोरी दिख सकते हैं. अघोरियों की तलाश में कई अघोरियों ने मुझसे पैसे मांगे, कई नागा बाबा निकले और कई मुझसे बात ही नहीं करना चाहते थे. और ऐसी ही रात बीत गई. तो रात के अभी 12:30 बजे हैं एंड आई एम आउट इन सर्च ऑफ सम अघोरी बाबाज. अभी हम हैं एट गंगा घाट. तो हम गंगा घाट पर हैं. वी गो घाट टू घाट एंड मे वी ट्राई लक एट मणिकर्णिका घाट. After meeting countless aghoris today with little to no success rate, even at night, we ended our search with the hopes of finding more tomorrow. It's day 2 in Varanasi and I am still on the lookout for aghori babas. Please still get to the ghats and continue our search for aghori babas. If your desire is genuine to know more and more, another way is, like I did, is get to know some people who have contacts with the aghoris. In my case, what had happened was a couple of participants, because I'm a corporate trainer by profession, so I was doing these sessions and there were participants who came from Varanasi. They connected me to, like one of them connected me to his uncle who knew aghoris. We are at a potential aghori baba's house right now. Saurabh has taken us here. Kahan par hai? Mile nahi. The house was perched on a hill and belonged to Satyanand Giri, aka Lali Baba, aka Chakrabarti Aghori Baba. Kitne saalon se hai ye jata hai aapke? Ye jata jab hum Banaras mein aaye the 1999 mein. Aghora bhagora bhya घोर घोर तरेभ्या अर्भेभ्या सर्वो सर्वेभ्या नमस्ते अस्तु रुद्रेभ्या. तो कोई आदमी जब मरते हैं तब उसको दाह संस्कार होता है. माने हिंदू बोलो, हिंदू अपना धर्म में है, संस्कार होते हैं जब अग्नि संस्कार, तो उनका जलाया जाता है. In short, Lali Baba says that a lot of human nutrients remain in the ashes once the body is burnt. इसीलिए अघोरी बाबा अपने शरीर में भस्म फैलाते हैं. वो शरीर में जब लगाते हैं उसको एनर्जी मिलता है, इसी कारण चिता भस्मी ले पाओ. फिर वो मनुष्य का मांस इसी की वजह से खाते होते हैं? मनुष्य को सहज लब्ध नहीं है. जिसको भूख लगता है वो कभी नहीं देखते हैं ये झूठा है ना साफ सुथरा है ना शुद्ध है. जंगल में जो रहते थे पहले, जिनके पास खाना पीना उपलब्ध नहीं था, गंगा के बगल से जो है देव बड़ी बह रहा है उसको ले आके पका के भी खाते थे या कच्चा भी खा लेते थे. जिनके बाद पकाने के साधन नहीं है तो उसके कभी कभी वो लेके उसके ऊपर क्रिया करते थे. तो लोग अघोरियों के पास क्यों आते हैं? मतलब अघोरी से क्या मदद मिलती है? सुनो, अघोरी बहुत काम कर सकती है. जो काम पूजा पाठ जाप तंत्र क्रिया से नहीं होता है वो अघोरी क्रिया से होता है. इस क्रिया में कुछ स्किल मतलब मनुष्य खोपड़ी इस्तेमाल किया जाता है जिसको सिद्ध किया करके रखे. कराने वाला उसका गुरु होते हैं जो वही अघोड़ी जिसके पास सिद्धि है, नहीं तो उसको ही मार देगा जान से वही खोपड़ी. मेरे पास एक है वो 38 डकैती किया. अच्छा। 8 मदर 8 रेप 35 साल आयु में पुलिस इनकाउंटर में मारा गया. हाँ वो तो बुरा आत्मा था, उसको पूजा पाठ करके उसको सिद्ध आत्मा किए. तो उसके अंदर वो तो जला के राख नहीं किया गया, उसके अंदर में पल्स है तो वो अच्छा काम में लगाया गया. और वो अगर मेरे
लवा और किसी के पास जाएगा तो उसको मार देगा जान से। तुम्हारा पति अगर तुमसे डिवोर्स लेना चाहता है तो आ जाने का, जिंदगी में डिवोर्स नहीं दे पाएगा। बिजनेस नहीं चल रहा है, घर में भूत प्रेत है, जीन है शरीर में, सब निकाल देंगे। After this interaction, I've realized that Aghoris have some unspoken rules. Number one is meditating on cremation grounds. Number two is roaming around in little to no clothes. And number three, possessing a kapal or a human skull after its death. This is the first time I've seen a skull. जाने का नहीं, तुम्हें meditation नहीं आता है? गोपी नहीं, ये औरत का हड्डी कमजोर है इसका। ये बाबा जी सही बताएं। हाँ। मैजिक के पावर है। I actually felt a little cold. आहा। वाराणसी में कुछ दिन बिता के ऐसे लग तो रहा था कि we know a lot about Aghoris, but this was just the tip of the iceberg. There's so much about them that we still don't know about. And the more we learn, the more confusing it gets. Those were two heavy days. I expected very dark, life-changing experiences. From everything that I saw on YouTube to even the people that I interviewed who were extremely terrified of Aghoris. And rightfully so, they do perform quite scary rituals, unconventional rituals like playing with human skulls, real life skulls and so much more. In reality, I think they were quite chill. Yes, there were a lot of phonies who were just doing this for the money, but we also found some genuine people who actually had a lot of wisdom to give about their path. I thought the practices were a little extreme and scary, but well, that's what makes this and India a hub for everything culturally extreme. Thanks for watching this episode and tuning on to Curly Tales. Until next time, this is me, Neha Nambiar, signing out. I'll see you soon on the next India's Most Extreme. यार क्या है? वीडियो बनाई है, यकीन माने एक सबके लिए ये आसान नहीं होता एक्सपीरियंस करना या एक अघोरीज की तलाश में निकलना और आगे से उनका मिलना। ये हो सकता है कि कोई इंसिडेंट हो जाए कि एकदम से वो मिल जाए, लेकिन ये इतनी आसान चीज़ें नहीं है। अब देखें कि उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा कोशिश की है अघोरीज के लिए। पहले वो सुबह आई हैं और शाम, बल्कि 12:30 रात के 12:30 बजे तक उन्होंने तलाश की है अघोरीज की कि कोई उनको ऐसा अघोरीज मिले जो उनके साथ बात करे, कोई डिस्कस करे, जो उनके क्वेश्चन हैं उनके आंसर किए जाए, लेकिन उनको कोई बंदा भी नहीं मिला। होते हैं वैसे, वहाँ भी बैठे होते हैं कितने। सर का हमने पॉडकास्ट बनाया था, वो ज़रूर बताते हैं कि काफ़ी कुछ अपना दिखावे के लिए भी ऐसा बन जाते हैं, लेकिन जो रियल अघोरीज है ना उनको तलाश करना बहुत मुश्किल होता है। और उन्होंने भी काफ़ी ट्राई किया। अब देखो ना, ज़्यादातर एक आप अब कुछ अब जो अभी भी मिले हैं ना जिन अघोरियों से, मतलब कि अघोरी बाबा से, वो भी आप समझ लें कि अभी थोड़ा सा कम था। जब आपको एक रियल अघोरी एक मतलब के मिल जाएगा ना, तब आपको फील भी होगा कि हाँ। ये अघोरी बाबा है, आपको एक फीलिंग आएगी। और हम भी उस वीडियो की तलाश में है कि एक दफ़ा भाई एक अघोरी है जिससे एक एक डर पैदा होता है बंदे के अंदर, हमें भी फील हो भी थोड़ा सा भी डर स्टार्ट ऐसे वीडियो पीछे एक व्लॉग में भाई ने बस थोड़ा सा यही बोला था कि ये रात को एक मांस खाते हैं या बॉडी वगैरह, तो वो थोड़ा सा एक फीलिंग आ रही थी, लेकिन अभी तक वैसा घोरी हमें नहीं मिला जो कि एक डरे बंदा पता चले आपको डराना है, आपके तार नहीं ले अभी है, जो कि हम चाहते हैं कि एक दफा हिलें और हिलेंगे भी जरूर। जिस तरह आप लगे हुए हैं ना कोई चीज सामने जरूर आएगी। लेकिन उन्होंने भी काफी एफर्ट की है, खासकर आप अगर जो वो स्कल्स दिखा रहे थे वो एक भी बड़ा खतरनाक काम होता है, क्योंकि वो जिस तरह बता रहे थे कि ये किसी औरत का है, ये दिमाग थोड़ा और वो हल्का है, थोड़ा औरत का है। और देख लो उनके पास जैसे आते हैं उनको भी वो आगे मतलब एक प्रोसेस होता है उनको छुटकारा, जिस तरह वो करे इसने मर्डर किए, ये किया वो किया, उसी चीज़ से अंदाज़ा लगाया और आगे फिर उसको भाई उन्होंने एक पवित्रकरण करने की कोशिश की या कर दिया उसको है। और ये एक डिफरेंट चीज़ें जो है ना वो मतलब सामने आ रही हैं इससे रेलिवेंट, लेकिन ये कि कुछ वैसे भी डिफरेंट टाइप के मिलते हैं, कुछ मतलब एक वैसे बने होते हैं, कुछ जो है ना नहीं, आप मतलब देखो ना कोई पैसे भी मांग रहा था वो तो अघोरी बाबा ने, डिफरेंट शेप्स होती हैं ना, लेकिन जो एक्चुअली में आप अगर देखो जो हमें थोड़ा ऑब्जर्व हो रहा है ना वो यही है कि भाई वो एक तो कैमरे के सामने आना पसंद भी नहीं करेंगे, अगर आते हैं तो वो मतलब उनसे बात करना भी मुश्किल हो जाएगा जो हमें लग रहा है, लेकिन डिफरेंट उनकी किस्में हैं।
ये थोड़ा सा इधर भी मिल जाते हैं, उन्होंने भी कोशिश की लेकिन काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली हुई। बिल्कुल बिल्कुल, उन्होंने काफ़ी चीज़ें पूछने की कोशिश की है लेकिन लास्ट पर उनको मिले ज़रूर हैं। उन्होंने अपना खोपड़ी भी दिखाई और इतनी सारी उन्होंने चीज़ें उन्होंने रखी हुई भी थी। बाकी अच्छी वीडियो थी, उम्मीद करते हैं आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।